घर में जब आप दरवाजे खोलते हैं या बंद करते हैं तो जोर जोर से आवाजें नहीं होनी चाहिए कि दरवाजा खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं, तड़ाक भड़ाक ऐसी आवाजें आ रही हैं। अगर दरवाजा खोलते बंद करते समय तेज आवाजें आएंगी तो घर में रहने वाले लोगों के बीच में बेवजह का वाद विवाद होगा, बेवजह की अशांति होगी। इसलिए घर के दरवाजों में तेल डाल दीजिए, ग्रीस लगा दीजिए, दरवाजों को ठीक कर लीजिए ताकि उनको खोलते बंद करते समय आवाजें ना आएं। फ्री कुंडली विश्लेषण के लिए लिखें फ्री और भेजें नीचे लिखे व्हाट्सएप नंबर पर।